شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد میرے اسلامی بھائیوں بہنوں چھوٹے بچوں لیلۃ القدر کی تلاش میں ہم لوگ یہ راتیں جاگتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے امید رکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ضرور یہ رات ہم کو عطا فرمائے اس رات کا ثواب عطا فرمائے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انسان کو ہمیشہ اللہ سے اچھا گمان رکھنا چاہیے اچھا گمان کیا ہے اللہ مجھے اچھی صحت دے گا اللہ میری عبادتوں کو قبول کرے گا اللہ میری روزی روٹی میں برکت دے گا اس طرح آپ گمان رکھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے کہا ان حسن الظن بی عبدی میرا بندہ میرے ساتھ جیسے سوچتا ہے میں اس کے ساتھ ویسے ہی کرتا ہوں تھوڑے لوگ رہتے کھائے تو بھی روتے نہیں کھائے تو بھی روتے ہمیشہ روتے بولا کہ ایسی چیز نہیں ہوئی ان تشکرو یرضہ لکم اگر تم اللہ کا شکر کرو گے تو اللہ تعالیٰ تم سے راضی ہوگا اور زیادہ تمہیں دے گا شکر اللہ کی نعمتوں کو بڑھاتا ہے تو کل کے درس میں ہم نے جو آخری بات ہمارے ساتھ تھی آپ دعا بھی کرتے رہیں اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی بہترین دعا میرے نبی نے بتلایا بہترین وظیفہ بتلایا آپ اسے دعا کرتے رہیں کہ لیلۃ القدر میں یہ دعا ہماری قبول ہو جائے اللہ ہم کو معاف کر دے لِكُلِّ لَيْلَةٍ عُتَقَاءٌ مِّنَ النَّارِ ہر رات اللہ تعالیٰ جہنم سے لوگوں کو آزاد کرتے ہیں پتہ نہیں کس رات ہماری گردن آزاد ہو جائے جہنم سے ہم آزاد ہو جائیں اس سے بڑھ کر کیا ہے یہ سارے کام جو ہم کرتے ہیں کس لیے کرتے ہیں جہنم سے بچ جائیں شاید وہ حدیث آپ نے سنی کل میں نے سنایا تھا نہیں وہ جو آدمی اونٹ کی رسی پکڑ لیا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنائے نہیں حدیث پڑھے نہیں پڑھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عرفات کے میدان میں ہیں تو ایک آدمی سامنے سے آیا آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹ کی رسی پکڑ لی رسی پکڑ کے بولا یا محمد یا تو کہا یا رسول اللہ اخبرنی بعملی ما یقربنی من الجنہ ویباعدنی من النار تو سارے صحابہ پریشان وہ آدمی آیا سیدھا اونٹ کی رسی پہ اب آگے جانے نہیں دے رہا بولا کہ محمد ایسے بول رہا ہے گاؤں والا آدمی تھا سٹی والا نہیں تھا کہیں کھیڑے پاڑے سے آیا تھا کھیڑے پاڑے کے لوگوں کو بات کرنا نہیں آتا بستی والے بولتے ہیں لیکن اچھے رہتے ہیں ہمارے لوگ خالی اوپر سے پالش کرتے ہیں وہ لوگ ہم ایسا نہیں کرتے جو دل میں ہے کیا کرتے ہیں بول دیتے ہیں تو وہ آدمی ایسے آیا بولا کہ اخبر نے بعمل ما يقربني من الجنة دلني على عمل اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ایسا ایک کام مجھے بتاؤ جو جنت سے قریب کر دے جہنم سے دور کر دے اسی لیے تو ہم سب بیٹھیں جنت سے قریب ہو جائیں جہنم سے دور ہو جائیں فکف النبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑی دیر خاموش ہو گئے انہیں آگے نہیں بڑھ پا رہے ہیں اور ایک بستی والا ایسا سوال کر رہا ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ لقد وفق لقد هديت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اس نے بالکل صحیح سوال کیا اللہ نے اسے ہدایت دی اسی لیے سوال کر رہا ہے کہ مجھے ایسا کوئی عمل بتائیے کہ میں جنت سے قریب ہو جاؤں جہنم سے دور ہو جاؤں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ٹھیک ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ چاہ رہے تھے کہ آپ کے ساتھ جو دوسرے صحابہ ہیں وہ بھی اٹینشن ہو جائیں اس کے سوال اور جواب دونوں کو سمجھیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ماذا قلت
अल्लाह के नबी से उस आदमी से कहा कि क्या पूछे से तुम्हें। अल्लाह के नबी से सुन ली, मालूम भी हो गया, लेकिन अल्लाह के नबी वसल्लम क्या चाहते थे, आपके साथ जो दूसरे सहाबा हैं वो भी क्या करें, सवाल और जवाब दोनों सुने। खाली जवाब सुनेंगे तो समझ में नहीं आएगा कि पूछने वाले ने क्या पूछा था। कैफ़ कुलता, अल्लाह के नबी वसल्लम के अल्फाज हैं, ज़बान रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकले, कहा कि कैफ़ कुलता, क्या जी तुम्हें बोले सो अल्लाह के हम अगर उर्दू में हम ट्रांसलेशन करें हमारे ट्रिपलिक हमारे पटालम की ज़बान में तो उसे क्या बोलेंगे, हमने क्या तुम्हें बोले सो कैफ कुलता, तो वो आदमी ने फिर रिपीट किया, बोला कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युकर्रिबुनी मिनल जन्नत व युबाइदुनी मिनल नार। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, अच्छा सुनो, अल्लाह के नबी फरमाया सुन लो, बोला अन तअबुदल्लाह वहदहु ला शरीका लह, अल्लाह की इबादत करो, उसके साथ किसी को शरीक न करो। यही बात तो हम बोलते हैं हमारे बच्चों को, मुसलमान होने की कदर व कीमत मालूम है, ना मर्द बच्चों को मालूम है हमारे यूथ को, ना हमारी औरतों को मालूम है। मालूम न होने का नतीजा क्या है, काफिरा काफिर बच्चियाँ इनकी गोद में नाचते, हमारी बच्चियाँ काफिरों की गोद में नाचते, क्या हुआ, मर्द नाचना उन्हें, मुसलमान नहीं हो तो क्या हुआ, हाँ वो औरत इचना उसके पास में सुख भी है ना औरत के बच्चा, उन्हें मुसलमान नहीं तो क्या हुआ, दीन कोई हिसाब ही नहीं, दीन कोई हिसाब ही नहीं है। अच्छा इसमें थोड़े क्या करते हैं, हर मुआशरे में थोड़े रहते, ब्रॉड माइंडेड को देखो, ब्रॉड माइंडेड को तो क्या हो, क्या भी हो सकता, क्रॉस मैरिज हो सकते, हमारी बच्चियाँ उधर जा सकते हैं, उनके बच्चे इधर आ सकते हैं, इसका नाम क्या बोले लो, कब्र में जाओ तुम्हारा ब्रॉड माइंडेड, ऐसा कैसा ब्रॉड माइंडेड, हाँ ऐसा कैसा जहन है, जबकि कुरान कहता है इन्नमल मुशरिकून, बेशक मुशरिक नापाक है। ये हर मुसलमान बच्चे के दिमाग में बैठे कि मुशरिक नापाक गंदे। अब गंदे बोले तो दो तरीके की गंदगी, दो तरीके की रहती, एक मानवी गंदगी एक हिस्सी गंदगी। जरा गौर से सुने, कौन भी समझेगा, मैं जोर से बोलता हूँ नहीं, तुम्हें अब समझ गए फिर आइंदा रमजान को फिर हम फिर समझिएगा, मौका मिलेगा। गंदगी दो टाइप की होती, एक हिस्सी गंदगी, हिस्सी के माने यू कैन टच, तुम्हें महसूस कर सकते, पेशाब लग गया, पैखाना लग गया, हाँ दिखता पैखाना लग गया, पेशाब लग गया, यू कैन टच एंड यू कैन महसूस कर सकते, एक मानवी गंदगी रहती तुम्हें महसूस नहीं कर सकते, जैसे अकीदे की गंदगी है, बुतपरस्ती है, शिर्क है, ये गंदगी है लेकिन महसूस नहीं होती। अब तुम्हें बोलते रहे कैसा कुरान ऐसा बोलता है, मुशरिक नापाक बोल को, मुशरिक देखे तो बॉडी स्प्रे लगा ले को, क्या बॉडी स्प्रे वो ब्लू डार्ट क्या है, वो बॉडी स्प्रे लगा ले को, इतने 5,000 का जीन्स पैंट पहन ले को, 10,000 का टी शर्ट पहन लो, उन्हें कैसा नापाक बनेगा, ऐसा कैसा, बोला कि कितना भी पहन लो लेकिन नजासत जो है कौन सी नजासत है, अकीदे की नजासत, अकीदे की नजासत, इस वजह से वो नापाक। तो इसीलिए कहा नापाक मर्द के लिए नापाक औरतें, पाक मर्द के लिए पाक मर्द, पाक औरतों के लिए पाक मर्द, ये अल्लाह का कानून, अल्लाह का कानून है। तो अल्लाह अल्लाह मुसलमान बच्चे बच्चियां इसे समझें, बड़े ही तकरीबी अंदाज में, बड़ी ही मनसूबाबंदी के साथ, प्लानिंग के साथ कोशिश की जा रही है कि मुसलमान बच्चियों को क्या किया जाए, बददीनों से शादी कर दी जाए ताकि काफिर बच्चे पैदा हो, मसला ही ख़त्म, मसला ही ख़त्म, सारा चीज़ ही ख़त्म हो जाएगा, कि ऐसा अगर हो जाए तो मसला ही ख़त्म हो जाएगा। तो इसके लिए कोशिश होती है कि बच्चों को कॉलेजों में जगह जगह बरगलाया जाता है। अब बच्चों को मालूम नहीं है कि तौहीद क्या है, कुफ्र क्या है, शिर्क क्या है, इस्लाम क्या है, ईमान क्या है, अब वो लोग बहक जाते हैं, सूरज शक्ल देखते हैं, अच्छा इन्हें अच्छा कमाता कि 100 कारपेट में दुकान है कि, अच्छा मुसलमान नहीं है तो क्या हुआ, कमाता तो ना नहीं, अच्छा इसकी सैलरी कमाता मर्द, अच्छा अच्छा उसके बाद मर्द है कमाता है, ये चीज़ नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो सहाबिया अबू तलहा, अभी मुसलमान नहीं,
उन्होंने अस्मा और रुमैसा से शायद एक सहाबिया से उन्होंने शादी का पैगाम भेजा अनस बिन मालिक की वालिदा से शादी का पैगाम भेजा। तो मुसलमान नहीं हुए थे तो उनकी माँ ने क्या कहा कि बिमिथली कला युरत, तुम्हें इतने अच्छे आदमी हैं आपको रद्द नहीं किया जा सकता। क्या कहा उन्होंने, आप इतने अच्छे आदमी हैं आपके शादी के पैगाम को हमें इग्नोर नहीं कर सकते। इन्होंने एक शादी का पैगाम दिया एक मोमिना औरत को, वलाकिन्नक काफिर, लेकिन तुम्हें क्या है काफिर है। अगर तुम्हें मुसलमान हो जाओ इस्लाम का महरी, तुम्हारा इस्लाम लालच मेरा महर, मैं तब शादी करूं। देखा क्या कहा उस औरत ने, इस्लाम का महरी, तुम्हारा इस्लाम लाना मेरे लिए महर है। अल्लाह अल्लाह, इसमें ये जो बच्चियां या बच्चे कितने बड़े बड़े, बाद में मैं एक ऐसी औरत से शादी करा जो मुसलमान बना दा ले आया, मुसलमान हो गई, पर इस्लाम ला रही वो बात अलग है, लेकिन इस्लाम लाने के बाद तरबियत भी होना, क्या होना, इस्लाम पर कायम और दायम रहना, नमाजों के पाबंद रहना, काले चुपके निके के वास्ते इस्लाम कबूल कर ले, दफ्तर में लिख डाले खाई साहब अब्दुल वाही साहब इस्लाम कबूल करें, इससे कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है जब तक कि आप तरबियत न करें, वो मोमिना ना हो, मुत्तकिया ना हो, जबकि वो इस्लामी नहज पर ज़िंदगी गुजारे, तो कोशिश ये करनी चाहिए। इसमें ज़्यादा एक अमल दखल किसका होता है, माँ बाप का होता है। माँ बाप का इसमें सबसे बड़ा अमल दखल होता है कि वो अपने बच्चों की ज़िंदगियों को देखें कि बच्चों के शब रोज़ कैसे गुजर रहे हैं, इनके ताल्लुकात किससे हैं, किससे ये घंटों घंटों बातें करते हैं, किससे इनके मामलात, पूरा घर जले के बाद इन्हों बकेट पानी ले लगा दे बुझाने, तब पूरा घर जल जा करो। हाँ कितने कैसा हमें देखें, हाँ कितने बाप रो रहा है, माँ रो रही, नहीं मैं उसके साथ ही जा, उसके बाद एक दो तीन महीने के बाद फिर आती रोते, नहीं नहीं मैं गलती कर डाली, मैं ऐसा हो गया वैसा हो गया। तो ये कौन गलती करता है, माशरा, माँ बाप का भी इसमें एक हिस्सा होता है, माँ बाप का भी। तो इसीलिए बहसियत बाप, कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयति, हर बाप अपने मातहतों का जिम्मेदार है, अल्लाह ताला कल उसे पूछेगा आपने अपने बच्चों की क्या निगरानी की, आपने अपने बच्चों को कितना अपनी तरबियत में रखा, अल्लाह ताला के पास इसका जवाब आपको देना पड़ेगा। ये कैसे गंदे पानी के समंदर में हम बच्चों को छोड़ दें और उसकी कोई परवाह न करें कि बच्चे कहाँ जाते हैं, किससे मिलते हैं, घंटों टेलीफोन मोबाइल पर किससे बातें करते हैं, और हर तरह की दुनिया हम देते रहें, आखिरत से बिल्कुल उनको आखिरत वाला न बनाएं, फिर रोएं पलाएं। कितने माँ बाप हैं बाद में रोते पिलाते, मौली साहब के पास जाते, इधर जाते उधर जाते, जबकि पूरे हाथा जल गए, हाँ पूरे हाथा जल जा करते, तब कुछ कर भी नहीं सकते। तो बहरे कह हमारे साथ बातें बहुत हैं, अल्लाह ताला से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए। तो वो आदमी से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, पहली बात कही अंतअबुदल्लाह वहदहू ला शरीक, पहली चीज़ ज़िंदगी में हम ये देखेंगे, भूखे मर जाएंगे लेकिन तौहीद को दिल से जाने नहीं देंगे। हाँ बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मक्के की संगलाख वादियों में धूप में चिलचिलाती धूप में गरम गरम रेत पर लिटाकर बिलाल इब्न रिबाह से यही तो कहा जाता था, कह रहे मोहम्मद का इनकार करो, शिरक का कलिमा बोलो हुबुल की जय हो। आज जो बुता है नहीं, जय बोलते नहीं, जय जय, वो जमाने में बुता थे, हुबुल की जय बोलो, लात मना रुज़ा, ये सारे बुत वो ज़माने में पाए जाते थे। लेकिन बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उन्होंने क्या कहा, देखो ये जिस्म से जान जुदा हो सकती है लेकिन ये जिस्म से ईमान जुदा नहीं हो सकता। ये ज़रूर है कि हम गरीब हैं मोहताज हैं, लेकिन ऐसे मर जाए अल्लाह बख्श देगा, लेकिन हम इस ईमान को खो दें
इस ईमान को हम गुवा दें और शिर्क में, बुत परस्ती में, तौहीद से हटकर कोई ज़िंदगी गुजारे तो अल्लाह के पास हमारी मग़फ़िरत मुश्किल है। इन्ना अल्लाह ला यग़फ़िरु अन युशरक़ बिह वयग़फ़िरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा। अल्लाह शिर्क को कभी माफ़ नहीं करता। तो मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस आदमी से जिसने ऊँट की रस्सी पकड़ ली थी और कहा था कि ऐसी बातें बताइए कि जन्नत से मैं करीब हो जाऊं, जहन्नम से दूर हो जाऊं, क्या कहा? पहली बात, अंताबुदल्लाह, अकेले अल्लाह की इबादत करो, उसके साथ किसी को क्या नहीं करो, शिर्क न करो। आज हम लोग शिर्क देखते हैं, हमारे महल्ला में कैसा शिर्क होता है, फिर भी हमें क्या करते हैं, हम क्या बंद कर लो चले जाते हैं, ऐसा जैसे हमको मालूम ही नहीं क्या हो रहा है। लेकिन शिर्क होता है, अल्लाह की ज़मीन पर शिर्क होता है। आप कुछ नहीं कर सकते, ठीक है, अपने घर की कम से कम हिफाजत कर लीजिए, अपने बच्चों को तौहीद परस बनाएं, आपके आपके बच्चों को मुवहिद बनाएं, बेटी की शादी कर रहे हो किसी तौहीद परस से कीजिए। कितने बाप ऐसे हैं उन्हें कमाता है, इतनी लंबी शादी सर्टिफिकेट कर, उसका अकीदा सड़ा गंदा कैसा भी रंग, उन्हें मुशरिक रंग है, नहीं नहीं सैलरी अच्छी है। अरे एक निवाला जो हराम का है उससे बेहतर है कि बेटी भूखी रह जाए। तो आप कोशिशें करें कि बच्चों को कम से कम क्या करें, तौहीद परस बाकी रहें। अंतअबुदल्लाह वहदहु ला शरीक है। दूसरी चीज़ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम नमाज की पाबंदी करो। दूसरी चीज़ अल्लाह के नबी से फरमाया, तुम नमाज की पाबंदी करो। मैं जितने हमारे साथ हमारे बच्चे हैं, नौजवान हैं, सबसे कहता हूँ कि हम लोग रमज़ान आता है तो मस्जिदों से जुड़ जाते हैं। शव्वाल में कुछ लोग, पूरे नहीं, कुछ लोग फिर मस्जिदों से जुदा हो जाते हैं, मस्जिदें तरसती रह जाती हैं। ये सफ़ें जहाँ हमने माथे टेके, वो वज़ू खाने जहाँ हमने वज़ू बनाए, वो सीढ़ियाँ, वो ये सारे दरो दीवार तड़पते रह जाते हैं कि कहाँ गए वो मुसल्ली जो मुझे पुरनूर करते थे। हाँ, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वह तो तीन मसला, नमाज की पाबंदी करो। मैं आपसे पूछता हूँ, क्या ये धोखा नहीं है? या तो आपको यकीन नहीं है कि रमज़ान का जो रब है वो शव्वाल का भी रब, शव्वाल का जो रब है ज़िलक़ादा का भी रब, क्यों हम अल्लाह से इस तरह धोखे की बातें करते हैं कि रमज़ान में आ गए, शव्वाल में चले गए? अरे यह इबादत है कि खेल मजाक है? अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में कहा, वअबुद रब्बक हत्ता यातियकल यकीन। मैं यकीन के साथ कहता हूँ, यही सबब है कि आज काफिरों वालिमों के पैरों तले मुसलमान रोंदे जा रहे हैं। जिस दिन फज्र की नमाज में, जैसे रमज़ान में हमारी मस्जिदें भरी हैं, साल भर भरी रहेंगी, तो ये काफिर हमसे लर्जेंगे, ये काफिर हमसे खौफज़दा होंगे, ये काफिरों का रब अल्लाह ताला उनके, हमारा रब उनके दिलों में डाल देगा। चूँकि हम अल्लाह के घरों से दूर हैं, अल्लाह से दूर हैं, और रमज़ान में थोड़ा बहुत आ जाते हैं, ये नाकाफी, ये कितना है मिनिमम कि मरे तो तुम्हारी जनाजा या पढ़ाएंगे तक, उसके वास्ते बस हो जाए। मस्जिदों से हमें रमज़ान में जो आते हैं किसके वास्ते काफ़ी हो जाएगा? मरे तो सुरगाट नहीं काले को जाओ, हफीज़ा मस्जिद को ले जाओ, इन मुसलमान कब आते थे भी रमज़ान में आते थे, उसके वास्ते बस। लेकिन हकीकी मोमिन है, हकीकी मोमिन है, आप माशाअल्लाह पंज वक्त नमाज के पाबंद हैं, तो उसके लिए आपको ये करना होगा कि आप सही माने में मोमिन। तो मैं सारे नौजवान बच्चों से कहता हूँ, आप रमज़ान में इरादा करें, यह मदरसा ईमान, ईमान का मदरसा है जो आपकी ईमानी तरबियत करता है। आप यकीन कर लें, दिल में पक्का इरादा कर लें कि अल्लाह रमज़ान में जैसे मैं नमाज की पाबंदी कर रहा हूँ, या अल्लाह रमज़ान के बाद भी मुझे पाबंदी आता, फिर देखिए आप अल्लाह ताला कैसे कैसे खजाने अल्लाह ताला आपको अता करते हैं। कैसे? वमन यत्तकिल्ला यजअल लहु मखरजा वयरज़ुक मिन हैथु ला यहतसिब। जब आप मुत्तकी हो जाएंगे,
तो अल्लाह ऐसे खजानों के दरवाजे आपके लिए खोल देगा कि आप हैरान हो जाएंगे। नेमतों की बारिश होगी, रिस्क की बारिश आप पर होगी। ये अल्लाह का वादा है जो आसमान और जमीन के खजानों का मालिक है। मकाली उस समावात। दोस्तों अजीजों, मेरे नबी ने दूसरी नसीहत क्या कही? वतुकीम अस्सला। पहली नसीहत क्या थी? तौहीद। दूसरी नसीहत क्या थी? नमाज की पाबंदी। तो अल्लाह के नबी किसी नसीहत कर रहे हैं? वो गांव वाले, वो सहाबी जिसने ऊंट की रस्सी पकड़ ली। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वतुती ज़का, ज़कात अदा कर, ज़कात अदा कर। कम अज़ कम आदमी ज़कात अदा करने की बात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कही है कि हम सबको मालूम है कि घर में कितने जेवर आए, वहाँ भी क्या भी धोखा दे सकते हैं। नहीं, तुम ना मालूम नहीं तो तुम्हारे घर वालों को मालूम नहीं घर में कितने जेवर। इसलिए कि कल अल्लाह के पास पीड़ित कौन? घर वाले। इतना वो इतना साफा बना को लगा दस तो उन्होंने क्या बोलते हैं, हाजी मैं अल्लाह के पास ये जेवरात का ये दाना, उसके साथ तुम्हें क्या करो? ज़कात दो। तो ज़कात देना ही है, वह तो ज़कात। तो इसीलिए हम बार बार बोलते हैं ज़कात जो दी जाती है ये माल का मैल है। ज़कात देने वाला एहसान ना करे कि मैं ज़कात दे रहा हूँ, ज़कात लेने वाले का एहसान है कि वो आपका मैल ले को जाता, गली में का कचरा कचरे वाला ले गया, तो तुम्हारा एहसान कि उसका एहसान? इसका एहसान बार प्रश्न वाला गली आता रोज गाड़ी, उसका एहसान कि नहीं तुम्हारा एहसान? उसका एहसान तुम्हारा कचरा ले को जाता है। तुम्हें अगर ज़कात देते हैं तो आप एहसान नहीं जताएं कि मैं ज़कात दिया और ज़कात दिया। अरे देना है, तुम्हें किसी अच्छे को नहीं दोगे तो किसी गलत को दोगे, बरन दे कमाल का। ज़कात के अलावा तुम्हें क्या तुम्हें देते ही? मस्जिद को क्या तुम्हें दे डाले, किसी और गरीब को क्या तुम्हें सदका खैरात दिए? वो कमाल। ज़कात माल का मैल है, ये तो आपको कंपलसरी देना है, कंपलसरी देना है। ये कचरा नहीं निकला तुम्हारा है सो माल खराब हो जाता उतना नहीं, तुम्हारा है जो माल है वो बचाने के लिए तुम्हें क्या करना पड़ता? ये ज़कात देना पड़ता। इसीलिए कहा कि ज़कात माल को साफ करता है, माल को बखीली से बचा, आदमी को बखीली से बचाता है। अब एक मिडिल क्लास का आदमी है, 40-50 हज़ार को ज़कात निकलता, वाह 50 हज़ार में देना की ज़र्रा दिल ऐसा सा होता, सब भी वैसा मेरा तुम्हारा सब हमें सब भी क्या भी दूध के धुले नहीं, तो ज़र्रा हमारा दिल क्या होता? तब तब हमें दे डालते तो हमारा हाँ अच्छा जान दो दे डाली देना, उसके अलावा क्या भी रास्ता नहीं। 50 हज़ार देना, 60 हज़ार देना, या बड़े बड़े लोग ही लाखों में जाता, 2 लाख 3 लाख। बोला कि नफ्स को बखीली से बचाता। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरी तीसरी बात की, वो तो कई मसला। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और बात वो सहाबी को समझाया, वतसिलुर रहीम। यही बात हमारा ये मौजू है, टॉपिक से रिलेटेड है, वतसिलुर रहीम की इंशी। तुम्हारी रिश्तेदारियों को क्या करो तुम्हें? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और भी जन्नत में जाने की बातें, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज का जिक्र नहीं किया इसलिए कि वो हज में छुआ, वह हज के जिक्र बोलने की जरूरत नहीं थी। अच्छा, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मामला था कि जो आदमी आता उसके ताल्लुक से अल्लाह जो बातें अल्लाह बताते अल्लाह के नबी वही बात बोलते। वो आदमी रिश्तेदारी के मामले में थोड़े कच्चे थे तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही बात बताई कि रिश्तेदारी के मामले में तुम्हें अच्छे रहो, जन्नत पाले, जन्नत पालेंगे। तो कल के दर्स में हमने कहा कि अल्लाह ताला ने जब रिश्तेदारी को पैदा किया, अर रहीम कहते हैं रिश्तेदारी, तो ये रिश्तेदारी क्या करी? देखिए गौर से सुनिए, मुअल्लाकतुन बिल अर्श, अल्लाह के अर्श से लटकी हुई थी रिश्तेदारी। क्या कहा उसने? मन वसलनी वसलहुल्लाह, जो रिश्तेदारी को जोड़ेगा अल्लाह उससे जुड़ेगा। देखा आपने कितना बड़ा मकाम है रिश्तेदारी का। हाँ, जो रिश्तेदारी को जोड़ेगा अल्लाह उससे क्या करेगा? जुड़ेगा। जरा लोग कैसा जीते मालूम?
आस पास वाले रिश्तेदार हम ना कौन भी ना को, हमारा घर, हमारे जोरू बच्चे, जनादा उठाने कितने लोग आओ ना, माँ भी जरूरत पड़ती नहीं, कम से कम जनादा उठाने तो लोग जरूरत पड़ती नहीं। हाँ जर लोग ऐसा जीते, दरवाजा बंद कर ले तो बस हमें बोला कि ये जिंदगी नहीं, जिंदगी क्या है, आप लोगों से मिले हैं, लोगों से मिलने में कभी अच्छाई बुराई हो सकती है, 19-20 मिलने वाला कोई अच्छा होगा कोई ख़राब होगा, उस पर आप सब्र करें, अल्लाह उसे अजर देगा। अल्लाह ताला ने कहा कि हमने लोगों को तुम्हारे लिए आजमाइश बनाया, उस आजमाइश में तुम खरे उतरो। तो यहाँ यही बात बताई गई, मन वसलनी वसलहुल्लाह वमन कतअनी कतअहुल्लाह, जो रिश्तेदारी को काटेगा अल्लाह, वो अल्लाह का रहम उससे क्या हो जाएगा, अल्लाह ताला उससे कट जाएगा, रिश्तेदारी को काटने वाले से अल्लाह ताला उससे कट जाएगा। तो बहरक है, हम इससे पहले भी एक हदीस पढ़ चुके हैं कि बहुत सारे बच्चे ज़रा दीनदार हो गए तो अम्मा बाबा बेदीना नजर आते, ऐसे भी ज़रा बच्चे हैं नहीं, ज़रा बच्चे ज़रा दीन पढ़ लिए, ज़रा दीन के बारे में क्या तो मालूम ले लिए, तो माँ बाप उनके उनको क्या नज़र आते हैं, अम्मा बाबा को क्या भी मालूम नहीं, जाहिला ऐसा हो। लेकिन अगर इस हालत में भी अगर हो तो तब भी माँ बाप के साथ आपको क्या करना पड़ेगा, अच्छाई करनी पड़ेगी, इसलिए कि माँ बाप अस्मा बिन्त अबी बकर, अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की और एक बीवी की बेटी अस्मा बिन्त अबी बकर, वो कहती हैं क़दिमत अलैया उम्मी, हम लोग जब मदीना आ गए तो हमारी अम्मा मक्के से मदीना आए, हाँ और वो मुशरिका थी, हम लोग मुसलमान हो गए थे, अम्मा मुशरिका थी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना था, बेटी माँ के पास मिल जाती है, बेटी क्या तुम्हें देंगी, ऐसा होता है कभी बेटी अच्छी हालत में रहती है कभी माँ अच्छी हालत में रहती है, लेकिन ओवरऑल हम जैसे देखते हैं कि हमेशा माँ ही अच्छी हालत में रहती, कभी भी देती कौन है, माँ देती किता दिए तो भी बहू का बेटे का दिल क्या नहीं खान भरता नहीं, लेकिन माँ बाप क्या करते हैं, रूखा सूखा खा को वो बेटा ज़रा कम कमाता उसे क्या तो भी देंगे, बेटी की हालत अच्छी नहीं है उसे क्या तो भी देंगे, माँ बाप हमेशा यही सोचते हैं। लेकिन ये केस में क्या हुआ, माँ बेटी के पास आए और माँ मुशरिका है, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने पूछा, क्या पूछा, देखिए फस्तफ्तैतु रसूल अल्लाह, मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फतवा पूछा, क्या फतवा पूछा, क़दिमत अलैया उम्मी वही राग़िबा, कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी अम्मा मक्के से आई है, क्या तो भी मैं दूँ उसे, ऐसा ख्वाहिश से आई है, अफ़ासिल उम्मी, क्या मैं मेरी अम्मी के साथ अच्छा करूँ, क्या क्या तो भी दूँ क्या उनको, उन्हें मुशरिका है, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि हाँ तुम अपनी माँ के साथ अच्छा करो गरचे कि वो मुशरिका हो। देखा आपने, एक मुशरिका माँ के साथ भलाई का हुक्म है, तो जो हमारे माँ बाप हमारे घरों में हैं तकवे वाले वारसा वाले उनके साथ हमको कितना अच्छा करना चाहिए। अब मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं कि गरचे कि तुम्हारी माँ मुशरिका है उसके साथ तुम अच्छा सलूक करो तो फिर हमारे और आपकी माँओं का क्या है, इससे अच्छा और एक सुना दो कि तौर कैसे अल्फाज हैं मेरे नबी के, आपको लगेगा कि आप दरबारे रिसालत में हैं, नबी के साथ हैं, नबी के घर में हैं। देखिए एक मौका ऐसा आया कि मेरे नबी ने तकरीर की, मैं सारी बहनों से माओं से जो हमें देख रहे हैं हालत एतिकाफ में हैं, इस हदीस को गौर से सुनो, क्या है हदीस, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकरीर किया, तसद्दक़ना या मअशरन निसा वलौ मिन हुलियकुन, ऐ औरतो सदका करो, तुम्हारे जेवर देखो से ही क्या करो सदका करो। वो ज़माने में औरतों के पास क्या जेवर है, उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बोलती, मेरे अब्बा एक ड्रेस लाए थे मुझे शादी में, मदीने में कहाँ शादी रहे तो भी वो ड्रेस ले लेकर जाकर पिनाले को लाते थे, किसका ड्रेस जाता था, उम्मुल मोमिनीन
आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा, तो उनके पास ज़ेवरा क्या थे, लेकिन जो भी थे उसमें से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदका करने का हुक्म दिया। कहा या माशरन निसा, ऐ औरतों की जमात सदका करो। और एक हदीस में बताया गया फैनी उरी तुकुन अक्सर अहलिन्ना, इसलिए कि जहन्नम में तुम्हारी तादाद ज़्यादा है। वलो मिन खुलीकुन, यानी तुम्हारे जेवरा बेच को दाल कुछ सदका करो, जेवरी सदक़े में डालो, ऐसा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बोला। तो कहते हैं तो फरजअतु इला अब्दुल्लाह इब्ने मसऊद, ये अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु एक सहाबी हैं, मशहूर सहाबी हैं, आपने सुना होगा। उनकी जोरू थी ज़ैनब, ज़ैनब अस्सकीफा, उस औरत का नाम भी क्या था, ज़ैनब। अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की बीवी का नाम भी ज़ैनब। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये वास करें, अब वो ज़माने में औरत आवाज़ सुनती थी, बयान सुनती थी, गौर से सुनती थी। आज कैसा मालूम है, तो इधर बयान होने को रहे तो उधर दो चार दो दो तीन तीन बैठ, उन्होंने अलग बयान देते रहे, उन्होंने अलग बयान, वैसा बयान नहीं था। यहाँ इस हदीस से पता चलता है कि वो औरत ने, ज़ैनब ने बयान सुना, वास नसीहत सुनी, सुन को क्या करें, सीधा उनके मर्द कने गए। मर्द का नाम क्या, हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद, दोनों भी बड़े सहाबी। जा को क्या बोले, फ़कुल्तु लह इन्नका रजुल, मर्द से बोलते सो, देखो जी अब्दुल्ला, तुम्हें ऐसे आदमी खफीफ ज़ात अल्यद, जा को क्या बोलते हैं खफीफ ज़ात अल्यद, कि मैंने तुम्हारे पास क्या भी माल नहीं है। किसे मालूम माल नहीं है सो, बीवी को मालूम। बीवी बोलते हैं देखो तुम्हारे पास क्या भी माल नहीं है, मैं क्या करती हूँ, वइन्ना रसूलल्लाह, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम औरतों को हुक्म दिया है कि हम सदका करें, फाते ऐसा करो तुम्हें अल्लाह के रसूल के पास जाओ। जाकर क्या करो, बोलो मेरी जोरू मुझे सदका देना चाहती है, दे सकती क्या, पूछो। कौन पूछना, अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जाको अल्लाह के रसूल के पास फतवा पूछना। क्या पूछना, इनकी बीवी ज़ैनब सदका बाहर कहीं को देना, तुम्हारे हाथा खाली हैं, मैं बाहर देने का क्या करूँगी, मैं तुम ना दे दूँगी, तुम्हें क्या करो, और भी बीवी बच्चे हैं उनके, मेरे ऊपर खर्च नहीं करो, लेकिन तुम्हारे जो दूसरी बीवी के बच्चे हैं, यतीमा हैं, उनके ऊपर खर्च करो। तो फ़ैन कान ذلك يجزي عني وإلا صرفتها إلى غيري, अगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोले नहीं तुम्हें ज़ैनब तुम ना दे सकते, कहो मैं तुम ना देती हूँ, नहीं तो क्या करूँगी। सरल उनके वास्ते भी बड़ा ट्रायल था, आजमाइश थी, जिसे अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उनका जवाब सुनो। فقال عبد الله عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه نے کہا بل اتيه انت, نہیں جی مجھے شرم آتی با میں جاتا نہیں تمہیں جاؤ, انہوں کیا بولے بل اتي, کون جا کے بولے گا, کوئی بھی آدمی جا کے نہیں بولے گا, نہیں اللہ کے رسول کے پاس جا کو میں کیا بھی کما تو نہیں, ذرا مال کم ہے ہماری جو روح مجھے صدقہ دیتی کر, ایسا بولنے ہوں گا, وہ تو صحابی تھے رضی اللہ عنہ, انہوں نے کیا کہا بل اتی ہی انتی, میں جاتا نہیں تمہیں جا کو پوچھ لو پوچھنے. تو وہ بیوی بھی بڑی صبر والی تھی ماشاء اللہ, دیکھیے مال تھا, اپنے شوہر کو سیو کرنا چاہتی تھی, فانطلقت, وہ گئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جانا ہے. فإذا امرأة من الأنصار بباب رسول الله صلى الله عليه وسلم حاجتي حاجتها, انو گئے سیدھا گئے اللہ کے رسول کے دروازے پہ گئے تو ماں ایک عورت ہے, سیم پرابلم, ہاں وہ عورت کا بھی کیا ہے سیم پرابلم ہے, وہ بھی انصار کی عورت ہے. اچھا وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد القيت عليه المهابه, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈر جا کو بات نہیں کر سکتے, وہ رعب تھا, وہ نور, وہ ایک عجیب کیفیت تھی.
तो अल्लाह इसीलिए सहाबा कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हम बैठते आंखों में आंखें डालकर देख नहीं पाते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो रौह, वो जलाल अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अता किया था। अल्लाह की रहमतें बरकतें आप पर हों सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो कहती हैं कि हम डायरेक्ट अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछ नहीं सकते थे। फखरज अलैना बिलाल, देखो अल्लाह कैसा मौका निकलता, उत्ते में उन्होंने बिलाल रज़ी अल्लाहु अन्हु आए। हाँ, बिलाल रज़ी अल्लाहु ताला एक डोमेस्टिक जो घरों में काम करने वाले रहते नहीं, वैसे थे बिलाल रज़ी अल्लाहु अन्हु, अल्लाह के रसूल के घर में छोटे मोटे काम करते थे अल्लाह। फ़कुलना लह, तो ये दोनों औरतें क्या बोले, अच्छा ये मौका है सो बोलो बिलाल रज़ी अल्लाहु ताला क्या बोले, देखो ईति रसूल अल्लाह, तुम्हें ऐसा करो अल्लाह के रसूल के पास जाओ। فَأَخْبِرْهُ أَنَّ إِمْرَأَتَيْنِ بِالْبَابِ تَسْأَلَانِكَ, اے اللہ کے نبی دروازے پہ دو عورتیں ہیں, وہ دو عورتیں ایک سوال کرتے ہیں, أَتُجْزِئُ الصَّدَقَةَ عَنْهُمَا عَلَى أَزْوَاجِهِمَا وَلَا أَيْتَامٍ فِي حُجُورِهِمَا, وہ دو عورتیں سوال کرتے ہیں کہ ان کا جو صدقہ ہے وہ ان کے مردان کو دے ڈالیں گے, ان کے ہسبینڈ جو بھی ہیں انہوں ان کے یتیم بچے جو ان کی گودا میں ہیں اس پر خرچ کریں, ایسا کر سکتے کیا؟ وَلَا تُخْبِرْهُمَا نَحْن, لیکن یہ نہیں بتانا ہمیں کون ہی, کیا بولے ان کو یہ سوال کرو لیکن کیا نہیں کرو, یہ نہیں بتانا ہمیں کون ہے. ایسا بہت سارے لوگ سوال کرتے, میرے پاس جو سوال آتے انہوں مرد کی عورت کی معلوم ہوتا ہے, اس کے بعد ٹیکسٹ میسج میں سوال کرتے, میں پوچھتا بھائی تمہیں کون, میں کون بولے تمہیں جواب دیں گے نہیں کیا, ارے ایسا کیسا ہو گیا. ایک پیشنٹ ڈاکٹر کے پاس جاتا, ڈاکٹر کیا کرتا, پہلے ویٹ کتنا ہے دیکھو کتا, بی پی دیکھو کتا, شوگر دیکھو کتا, عمر کتنا پوچھتا, نام کتنا پوچھتا, تجھے کھٹا پسند, میٹھا پسند, اندھیرا پسند, اجالا پسند, اس کے بعد دوا لکھتا. اب تمہیں میرے سے سوال کرتے ہیں, میں کیسا جانوں تمہاری کیا مجبوری ہے, تمہارا کیا ہے, تمہیں مرد عورت, میں کیسا فتویٰ دوں؟ یہ کون ویسے سوال کرے, نمبر ہی بلا کر چھوڑا تم نا, میرے علم سے فائدہ اٹھاتے ہیں تو انہوں کون مجھے بولتے نہیں, تمہیں کہاں سے سوال کرتے ہیں؟ اب ایک آدمی سوال کرتا, ایک آدمی کہاں سے, ایک ایسی جگہ سے دلی سے, بنا دلی قریب میں ہمارے عالم ہی اتنا ہمارا بڑا آفس ہے, وہ جاؤ پوچھ لو, تمہیں وہاں نہیں تمہارا نمبر دیکھے میں انٹرنیٹ مجھ کا تمہارا ضروری نہیں, یا کہ لوگوں کو دیکھ سوالوں کے جواب دے تو ہماری جان حلق کو آ جاتی, اتنے لوگ بھی جواب دینا ہونا ضروری نہیں. تو انہوں نے یہی بات کہی, دیکھو ایسا کرو من نحن, ہمارے بارے میں اللہ کے رسول کو بتاؤ کہ ہمیں کون ہیں, ہمیں کس کی بیویاں ہیں, ایسا بولو نہیں. تو کہتے ہیں فدخل بلال علی رسول اللہ, بلال رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے, فسألہ جا کے پوچھے, فقال له رسول اللہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا پوچھا, دیکھو من ہما, وہ دو عورتیں کون, جس کا ڈر تھا ان لوگوں کو ہمارے بارے میں بولو نہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا پوچھ رہے ہیں, وہ دو عورتیں کون وہ بولو, اس لیے کہ جب تک آدمی کے بارے میں معلوم نہیں ہے ہمیں کیا بھی فتویٰ دیں گے غلط ہو جائے گا, غلط ہو جائے گا. دیکھیے من ہما, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ کون ہے, تو بلال بول رہے کیا بولے, امرأة من الانصار وزینب, ایک انصار کی عورت ہے ان کے ساتھ زینب ہے. اچھا پھر بھی کنفیوژن, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ارے زینب کتنے کی ہے باپ, کون سے زینب وہ بولو, زینب کے نام سے بہت سارے لوگ ہیں, کون سے زینب تمہارے سے سوال کرے سو. قال امرأة عبداللہ ابن مسعود کی بیوی ہے نہیں, انہوں سوال کرے سو. اب معاملہ صاف ہو گیا, اب جواب دینے میں آسانی رہتی, ان کا مائنڈ پڑھ سکتے, ان کا بیہیویئر کیسا ہے, ان کا یہ کیسا ہے, بیک گراؤنڈ کیسا ہے, پورا کلیئر پکچر. تو کہتے ہیں فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لہما اجران,
इन दोनों को डबल रिवार्ड मिलेगा। अगर वो अपने हस्बैंड्स को देते हैं डबल रिवार्ड मिलेगा, दोहरा अजर, डबल अजर मिलेगा, अजरुल कराबा व अजरुस सदका। ये एक रिश्तेदारी का हक अदा करने का हक, दूसरा सदका देने का हक। देखा आपने, हमें अपने खानदान में अपने रिश्तेदार में दिए तो डबल अजर मिलता है। हाँ, लोग कई को नहीं देते अपने खानदान में, अपने खानदान में दे तो नाम आता नहीं होता, बाहर दिए तो अपने खानदान में तुम क्या भी दो, खाला को कुकू को हूँ लेकर रख लेते हैं, दुआ अच्छा रखो बेटा तो अल्लाह तुमने अच्छा रखो, जरा दुआ देंगे। लेकिन बाहर वाले को दिए तो बाहर वाले बोल लेते हैं, अरे उनका दिल दरिया दिल ऐसे वैसे, उसके ऐसे अल्लाह के नबी साहब फरमाया कि नहीं, अजरुल कराबा व अजरुस सदका, अल्लाह ताला डबल अजर देगा। तो इसीलिए कहते हैं ये कुछ बातें थी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसीलिए कहा कि आदमी अपने वतसिल रहम, उस आदमी को जिसने ऊंट की रस्सी पकड़ी थी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही भी तीन बातें कहीं, अंतअबुदल्लाह, अल्लाह ताला की इबादत करो, उसके साथ किसी को शरीक न करो, और दूसरी बात कहा वतुकीमस्सला, नमाज की पाबंदी करो, व और एक चीज़ अल्लाह के नबी कहा वतुतिज़्ज़का, ज़कात अदा करो, वतसिलु रहीम, रिश्तेदारी को जोड़ो। बाद में अल्लाह के नबी साहब फरमाया दईन्ना, अरे मेरी ऊँट को छोड़ डालो, मैं जवाब दे डाला, अब रस्सी क्या करो तुम्हें छोड़ डालो। तो ये आदमी इसका लिहाज रखे, रिश्तेदारी का ये बहुत बड़ी चीज़ है, जिसका ख्याल करके आदमी जन्नत को पा सकता है। कुछ चीज़ें हमारे पास एक मुख्तसर से वक्त में ये हैं। इसी तरह बच्चों को एक और चीज़ माँ बाप के ताल्लुक से जो बहुत बहुत एहतियात करने की ज़रूरत है कि बड़े गुनाहों में शुमार होता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मिनल कबाइरी शत्मुर्रजुली वालिदैह, बड़े बड़े गुनाहों में से ये है कि आदमी का अपने माँ बाप को गाली देना, आदमी अपने माँ बाप को गाली देता है। ऐसा है क्या लोगों? नहीं है, है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, खालू या रसूल अल्लाह, सहाबा भी उस जमाने में परेशान है, सहाबा ने भी कहा या रसूल अल्लाह वहल यश्तुम रजुल वालिदैह, या रसूल अल्लाह आदमी अपने अम्मा बाबा को गालियां देता क्या? तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि ना, हाँ गाली देता है, यसुब्बु अबा रजुल फयसुब्बु अबा, ये उसके बाबा को गाली देता, उन्हें क्या करता, इसके बाबा को गाली देता। इसके बाबा को गाली देने का रीजन कौन बना? इनेज बना, इन्हें उसके बाबा को गाली नहीं दिया तो आप तमिल में सुनेंगे अल्लाह बचाए, तमिल में ऐसे ऐसे गालियां ही उन्हों बैठ को उन्हें उसे वो गाली देता, उन्हें उसे गाली देता, इसके डस्टबिन में गालियां, उन्हें उसे मालूम ही नहीं गाली दे रहा हूँ, ऐसे गालियां कान बंद कर ले। ऐसी गाली कौम जो कौम गालियां देती है अल्लाह उस मुँह से निवाले को महरूम कर देता, उस जबान में निवाला नहीं देता। कोशिश कीजिए अपने आप को और अपने बच्चों को गालियों से बचाने की। इसीलिए कहते हैं इसी तरह और एक हदीथ में बताया गया ला यदखुलुल जन्नत काति'उन, जन्नत में वो शख्स नहीं जाएगा जो कट करने वाला, यानी थोड़े लगा रहते चुपके लड़ा फसादा मचाते, हाँ चुपके जरे औरता रहते तुम्हारे घर पे एक बार आए सर आको तुम्हारे घर वाले के साथ बैठ को क्या माम इसे होगी तुम्हें क्या भाईजान क्या अभी देखते नहीं क्या ना तुम्हारा चेहरा ऐसा होगा ऐसा होगा, अब उन्होंने चले के बाद इन हो गए तो क्या होगा मैं ऐसी होगी तुम्हारे क्या भी मुझे तुम्हें देखते नहीं मुझे कपड़े दिलाते नहीं क्या भी ऐसी खास कर इसके वास्ते ज़रा औरत मरदा में भी रहते तो इनकी वजह से घर उजड़ जाता तो ये लोग घर में ख़त्म रह गए तो क्या हो जाता घर उजड़ जाता। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि नहीं ला यदखुलुल जन्नत काति'उन, रिश्तेदारियों को काटने वाला जन्नत में नहीं जाएगा। कोशिश करें रिश्तेदारी मिलाने की। इसीलिए इस हदीस में बताया गया इन्नल्लाह तआला हर्रम अलैकुम उकूकल उम्महात, अल्लाह तआला ने माँ बाप
की नाफरमानी को तुम्हारे लिए हराम कर दिया है। व करह लकुम क़ील व क़ाल, और इस बात को नापसंद किया गया है कि ऐसा बोलते ही, ऐसा बोलने को ही, ऐसे भी नहीं बोलो। व कथरत सवाल, ज़्यादा सवाल नहीं करो। व इज़ाअत अल-माल, माल वेस्ट नहीं करो। आज हम लोग देखते हैं एक एक बच्चा अभी बावा निकले ले रहेंगे एप्पल फ़ोन यूज़ कर रहा है, ये इज़ाअत अल-माल। अल्लाह ताला बावा उसका जो बाप है वो जवाब देना पड़ेगा। हाँ, छोटे छोटे बच्चे, छोटे छोटे बच्चे 1.5 लाख की बुलेट ही चला रहे, TVS कुछ नहीं है, ये जवाब कौन देना? अल्लाह के पास बाप देना पड़ेगा, बाप देना पड़ेगा जो अपने बच्चे को ये आला किस्म की, गिरा किस्म की बहुत सी चीज़ें देता है। एप्पल फोन्स हैं, ये बड़ी बड़ी गाड़ियाँ हैं, जो बच्चे कहा वला तुसफहा अमवालक, कुरान कहता है कि ये बच्चे अभी बेवकूफ़ हैं, ये मिक्सर इनका दिमाग ये नहीं हुआ, इनको अपना माल मत दो। वही वाहिर माल, ये माल वाय करने में आया, अल्लाह के पास इसका जवाब देना पड़ेगा। नहीं नहीं, फ़खर की बात, मेरा बेटा एप्पल फोन ही चूज़ कर लोहा बोलना, किसका बेटा बात हो बोलते, लेकिन लोग बोल नहीं दे, लेकिन शरीयत क्या बोलती है? इज़ाअतुल माल, ये माल ज़ाय करना है, इसका लिहाज करें। एक बाप होने के नाते शरीयत इसकी इजाज़त नहीं देती है। और हदीस मुत्तफ़क़ुन अलैह है, इसको हमेशा आप याद रखें। और इसी तरह इंशाअल्लाह इसी पर बस करते हैं। कुछ बातें हमारे साथ हैं, बड़ी तेज़ी के साथ मैं चाह रहा था कि कुछ एक तो ज़रूरी बातें थी जो मुझे इस सिलसिले में बताने की थी कि माँ बाप दुनिया से भी चले जाते हैं, तो जैसे हमने बताया कि उनके जो दोस्त अहबाब हैं उनके साथ आप नेकी करेंगे ताकि अल्लाह ताला उसका तवाब दे। ख़ासकर जो माँ बाप दुनिया से चले गए हैं उनके लिए हम दुआए खैर करें, हमेशा दुआ करते रहें, माँ बाप के लिए दुआ करें। रब्बिग़फ़िरहुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा, या अल्लाह माँ बाप ने हमको जैसे पाला है, या अल्लाह हम पर जैसे रहम किया है, या अल्लाह हमारे माँ बाप पर रहम करना। तो इस सिलसिले में एक दो बातें हैं, ज़रा आप नोट करें। ये हमारे दो दिन का जो हमारा लेक्चर है इसका यह खुलासा है, इसे एसेंस है, खुलासा है। कहा कि दुनिया और आखिरत में अगर हम कामयाब होना चाहते हैं तो माँ बाप के मामले में इसका ख्याल रखें कि माँ बाप से बात करते हुए अदब और एहतराम से बात करें। कुरान कहता है वला तकुल लहुमा उफ़, माँ बाप के सामने ऐसे नहीं कहो, झिड़की मत दो। वला तनहरहुमा वकुल लहुमा कौलन करीमा, आहिस्तगी के साथ बात करो। नंबर एक, अतिउ वालिदैका दाइमा, माँ बाप जब भी बोले उसे मानो, जबकि नाफरमानी ना हो, हराम ना, गलत बोले ठीक उसे मानने की ज़रूरत नहीं, लेकिन सही बात बोले मान लो। लेकिन ऐसा नहीं है, आज ऐसा नहीं है, बच्चे माँ बाप से मनवाते हैं, माँ बाप की नहीं मानते, लेकिन मान लेना चाहिए, उसका अंजाम अच्छा होता है। इसी तरह एक और चीज़ इसके बारे में कहा, तलत्तुफ़ बिवालिदैक, माँ बाप के सामने जब भी जाओ अच्छा चेहरा लेके जाओ। क्या मतलब? अच्छा चेहरा लेके जाओ। बाहर दोस्ता में रहे तो ऐसा रहते जैसे फूल खिले सरका, घर में कदम रखते ही सूरत इतनी हो जाती, अम्मा बाबा के सामने गए तो हभी सूरत इतनी हो जाती, ऐसा नहीं। माँ बाप चाहते हैं कि आप खुश रहें, आप जैसे दोस्तों में रहते हैं या अपारो होटल कर इधर उधर रहे तो हंसते खेलते खुश खुश, घर में गए तो डिम हो जाते, बोला कैसा नहीं हो, माँ बाप के सामने गए तो खुश खुश हो। फी गए कहा वला तअबस फी वुजूहिहिमा वला तहदक़िन नज़र इलैहिमा ग़ाज़िबन, कभी भी माँ बाप को घूर कर मत देखो, गुस्से से मत देखो, इसका गुनाह होगा। और इसी तरह कहा हाफिज़ अला सम'ति वालिदैक व शर्फ़िहिमा व मा लहुमा व ला ताख़ुद शैअन बिदूनी इज़्निहिमा, और कहा कि माँ बाप जो भी बोलते हैं उसे गौर से सुनो, माँ बाप के माल की हिफाजत करो, माँ बाप की कोई चीज़ उनके बगैर परमिशन के मत लो। और इसी तरह कहते हैं शाबिरहुमा फी अमालिका कुल्लिहिमा, कोई भी काम करो माँ बाप से मशवरा करके करो, बाबा भले आप कितने बड़े हो जाएं लेकिन क्या करो,
इंफॉर्म करो, माँ बाप से मशवरा लेके करो। और एक चीज़ बताया, अजीब निदाअहुमा मुसरिअन, माँ बाप जब भी बुलाएं फौरन क्या करो, उस आवाज़ को आंसर दो। कैसे? या अबती, या उम्मी, बोलो अब्बा, बोलो अम्मी, ऐसे क्या करो, उनको आंसर करो। ला तुजादिलहुमा, माँ बाप के साथ आर्गुमेंट नहीं करो, झगड़ा नहीं करो। वला तुखातीहा, और ये मत बोलो कि तुम लोग गलती पो हैं, बाबा तुम्हें गलती पो हैं, अम्मी तुम्हें गलती पो हैं, ऐसा मत बोलो। वहाविल बिअदबिन अन तुबय्यिना लहुम अस्सवाब, अच्छे तरीके से सही बात क्या है माँ बाप के सामने पेश करने की कोशिश करो। ला तुआनिदहुमा वला तरफा सौतक अलैहिमा, अपनी आवाज़ को माँ बाप की आवाज़ से मत बढ़ाओ। ये सब बातें हैं जो हमने सुनी हैं, इससे ये होगा कि कल हमारे बच्चे हमारे साथ अच्छा करें। हमेशा याद रखें, माँ बाप के साथ जैसे हम सलूक करते हैं वो दुनिया में हम देखें, हर चीज़ का बदला आखिरत में होता है, लेकिन माँ बाप के साथ आप जिस तरह बिहेवियर करते हैं उसका बदला अल्लाह दुनिया में बता रहे हैं, इसका ख्याल रखें। साइद उम्मका फिल बैत, अगर आपके पास टाइम है तो अपनी माँ को थोड़ा घर में हेल्प कीजिए, कोई भी चीज़ घर का काम है उसमें हेल्प कीजिए। ये ख़ास बात बताते हैं, ला तदखल ला तुदखल, ला यानी माँ बाप के रूम में अगर आप जाते हैं तो माँ बाप की परमिशन के बगैर नहीं। कुरान ने बता दिया है कि ये टाइम पर क्या करो, तुम्हें तुम्हारे पेरेंट्स के रूम में मत जाओ, थोड़े लोग ऐसा घुस को आ जाते, अरे माँ बाप हैं तो। पहले तो ये बताया कि माँ बाप, इसे मालूम होता है कि माँ बाप का एक सेपरेट रूम होना चाहिए, भले बूढ़े भी हो जाए तो माँ बाप के क्या होना चाहिए। तो इस मामले में हमारी कौम क्या करती है, ज़रा घर में भाव आ गए सुबह तो हम माँ बाप को ला के दलहन में डालो, नहीं ऐसा इतना होता, मैं गलत बोल रहा हूँ, गलत बोल रहा हूँ, नहीं नहीं हरगिज़ कसम खुदा की, माँ बाप के लिए सेपरेट रूम, उनका अपना खास रूम होना चाहिए। तुम्हें जहाँ को बाहर रोका, लेकिन माँ बाप की हैसियत है उनका बेड, उनका कमरा। कुछ बातें माँ बाप बूढ़े हो जाते हैं एक दूसरे से शेयर कर लेते हैं, बूढ़ी माँ बूढ़े बाप से बोलती है, यही उनकी ज़िंदगी है, वही उनकी खुशियाँ हैं, तो उसमें तुम्हें जाकर सर घुसाओ, हाँ वो उनकी खुशियाँ हैं, उनकी सेहत रहती है। तो बरा इसीलिए कहते हैं, खैर हमारे पास टाइम नहीं होता, मैं आपको बताता है, तो अल्लाह ताला ने कुरान में बताया, जअला लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजन लितस्कुनू इलैहा वजअला बैनकुम मवद्दतन व रहमा। अल्लाह ताला ने कुरान में बताया कि हमने तुम्हारे जोड़े जोड़े बनाए हैं इसलिए कि तुम्हारे दरमियान मवद्दत हो और रहमत हो। मवद्दत कब? जब दोनों फिजिकल फिट हों, जवान हों, तब मवद्दत, दोनों एक दूसरे का फिजिकल हक अदा कर सकते हैं। रहमत कब? दोनों बूढ़े हो गए, 70 साल, 80 साल, 65 साल, शुगर अब क्या भी नहीं, लेकिन दोनों बैठकर आमने सामने जो बातें करते हैं ना, वो रहमत, उसी में उनकी खुशी, उसी में उनकी सेहत है, हाँ उसी में। इसीलिए मैं एक से आपको कहा था, एक साहब ने मेरे से सवाल किया, क्या सवाल किया, बोला कि शेख हमारे अब्बा का इंतकाल होगा, हमारे अम्मी उस इंतकाल की हकीकत को अपने जहन में मानने को तैयार नहीं है कि वो चले गए। किचन में जाते हैं, प्लेट में खाना लेते हैं और एक प्लेट में खाना डालते हैं, सीधा वो बेडरूम में जाकर बैठते, अब्बा नहीं है, अब्बा इंतकाल हो गए, लेकिन उनका मेंटली अभी भी क्या नहीं हुआ, उसको तस्लीम करने को राज़ी नहीं है कि अब्बा का इंतकाल, क्या उन पर भी इद्दत है, क्या क्या बोलेंगे, क्या जवाब देंगे उस पर? अब्बा का इंतकाल तो हो गया, बेडरूम में अब्बा नहीं है, हमें दफना जा रहे, लेकिन अम्मी अभी भी क्या करते हैं, दो प्लेटों में खाना ले जाके वो बेड को बैठती। तो 60 साल 70 साल आपके माँ बाप जो ज़िंदगी गुजारे हैं नहीं, वो अचानक एक दूसरे से जुदा नहीं हो सकते, भूल नहीं सकते। तो अगर माँ एक बच बाकी रह जाती है तो अपना दुख दर्द किससे बोलेगी, वो चाहती है कि बेटा कुछ देर बैठे, मेरा बेटा मेरे साथ बैठे, मेरा दुख मैं उसे सुनाऊँ।
तो अगर ऐसा बेटा अगर बैठता है तो यकीनन उसके लिए जन्नत है। बाप जब तक रहेगा बाप से सुनाएगी। अच्छा, ये और भी मुश्किल कब बन जाता है, माँ का दिल बहल जाता है बेटियों से, उसे उसे बोल लेती, लेकिन माँ चले जाए बाप रह जाए तो और भी मुश्किल हो जाता, वो किसी से बोल भी नहीं सकता, किसी को बता भी नहीं सकता, किसी से अपना गम दुख दर्द शेयर नहीं कर सकता। तो इसीलिए कहते हैं कि माँ माँ बाप का एक अलग खुसूसी कमरा होना चाहिए जिसमें वो रह सकें, इसलिए कि उनकी हैसियत कभी भी घर में ख़त्म नहीं होती जब तक वो ज़िंदा हैं। बादशाहों की तरह, रानी की तरह वो अपने घर में ज़िंदा रहेंगे, अपने घर में ज़िंदगी करेंगे, इसका ख़ास ख्याल रखें। इसी तरह कहा لا تتناول طعاما قبلهما, यानी उनसे पहले खाना खाने की कोशिश ना करो। यानी जैसे बहुत सारे सहाबा कहते हैं कि मैं अपनी माँ के साथ खाने में बैठता था और मैं किसी चीज़ को आगे बढ़कर डाल लेता नहीं था, इस डर से कि कहीं उस चीज़ को मेरी माँ ने देखा हो और मैंने डाल लिया हो। तो इसलिए माँ बाप को पहले खिलाने की कोशिश करो, उनसे पहले खाने की कोशिश ना करो। बहरहाल बहुत सारी चीज़ें हमारे बात हैं, और आखिर में एक बात उन्होंने कहा ला तफ़ल ज़ौजतक व औलादक अलैहिमा, कहा कि माँ बाप से प्रियॉरिटी अपने बच्चों और बीवी को मत दो। क्यों कहते हैं वतलुब रिज़ाहुमा क़ब्ल कुल्ली शय, यानी हर चीज़ से पहले माँ बाप की रज़ामंदी को समझो, इसलिए कि माँ बाप की खुशी में अल्लाह की खुशी है, माँ बाप के नाराज़ी में अल्लाह ताला नाराज़ हो जाता है। अपने माँ बाप से ऊंची जगह पर ना बैठो, बाबा नीचे बैठे तुम्हें चेयर डालने को बैठ गए ऐसा मत बैठो। और साथ साथ कहा वला तमशी अमामहुमा, माँ बाप से आगे मत चलो, कोशिश करो, हाँ हिफाजत के लिए जाता वो अलग बात, लेकिन बेअदबी है। और वला ततकब्बर मिनल इंतिसाब इला अबीक, और ऐसा हो कि बाबा वॉचमैन थे बेटा आईटी इंजीनियर बन गया, उसे फख्र नहीं करो, तुम्हें क्या कमाए बाप, तुम्हें उम्र भर कमाते उस सैलरी में महीने में कमा पाऊँ, ऐसा बोलते हैं, ऐसे बोलने वाले बच्चे भी। तो इसीलिए वो कहते हैं ला ततकब्बर मिनल इंतिसाब इला अबीक वलौ कुंत मुअज़्ज़फ़न कबीरन, अगर तुम्हें बड़ा जॉब मिल गया, हैसियत बदल गई, तो अपने बाप का मजाक मत उड़ाओ। इसी बूढ़े बाप ने मेहनत करके पाई पाई जमा करके तुम्हें पढ़ाया है, तुम्हें ओहदे वाला मनसब वाला बनाया, उस बाप की कदर अज़मत को समझो। ला तबखल बिनुफ़त अला वालिदै, माँ बाप पर खर्च करने में बखीली मत करो, हाँ बखीली मत करो, इसलिए कि जितना तुम माँ बाप पर खर्च करोगे अल्लाह ताला उतना तुम्हें सवाब देगा। अब बहरहाल कुछ और बातें हमारे साथ हैं, फिर कभी इंशाअल्लाह हम सुनते हैं, अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं। मैंने बहुत सारी बातें आपके सामने कही हैं, लेकिन फिर एक बार मैं कहूँगा कि आप अज़म कर लें कि अल्लाह की बारगाह है, ये मस्जिद है, इसमें आप पुख्ता यकीन और वादा कर लें, अल्लाह जब तक जिस्म में जान है अल्लाह के इस घर से मैं अपना दिल लगाए रखूँगा, मैं अल्लाह ताला के इस घर से अपने आप को जोड़े रखूँगा, यही आपकी ईमान की सदाकत है, ईमान के सच्चे होने की अलामत है। अल्लाह ताला मुझे और आपको इसकी तौफीक दे, अल्लाह ताला हम सब की दुआओं को शर्फ़ कबूलियत बख्शे। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़ाफ़ अन्ना, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़ाफ़ अन्ना, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़ाफ़ अन्ना, इन्नल्लाहा वमलाइकतहु युसल्लून अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वअला आलि मुहम्मद كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.